नमस्कार किसान भाइयों, आज हमने 5210 4x4 ट्रैक्टर डिलीवरी किया है। किसान भाई पूजन करते हुए बहुत ही खुश हैं और लेटेस्ट मॉडल कंपनी ने न्यू लॉन्च किया है नई टेक्नोलॉजी के साथ। 5210 4x4 गियर प्रो 12+4 12+12 डबल PTO डबल क्लच के साथ 16/9/28 के टायर। तो किसान भाई बहुत ही खुश है 5210 लेकर। बड़े टायर, बड़ी कंपनी, कोई भी किसान भाई ट्रैक्टर लेना चाहता